कि आपने इस जगह पे जो गरारी वाली शाफ्ट है इसके ऊपर थोड़ी सी ग्रीस लगा लेनी। ये देखें, ग्रीस लगा ले, ऑयल लगा ले, क्योंकि ये भी खुशक होकर आवाज देने लग जाती। और अब दोबारा से हमने ये पट्टी लगा देनी वापसी। इंशाल्लाह बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट तरीका आपके साथ शेयर करूं। बशर्त ये है सिर्फ आपने वीडियो को शेयर करना है दोस्तों के साथ, ताकि उनका भी भला हो। मेरी आईडी बनाने का मकसद ही यही है कि आप दोस्तों का फायदा और आप दोस्त फ्री में घर में ये जो छोटे छोटे काम है ये मसले हल करें, क्योंकि महंगाई का दौर है। और मुझे सिर्फ सिला अल्लाह की जात से चाहिए, इंसान ना किसी को कुछ दे सकता ना दे सकेगा। तो मैं अब बोल्ट ऐड करने लगा हूं। ये देखें, ये बोल्ट टाइट हो गए, लिहाजा अब दोबारा से हम बाइक आपको चेक कराते हैं, वही बाइक वही सब कुछ। तो दोबारा से हम बाइक स्टार्ट करने लगे और आपको आवाज चेक कराते हैं। तो देख सकते हैं आवाज जो है बिल्कुल खत्म हो